यह लड़का चूहे को गाजर खिलाने वाला ही होता है। तभी उधर से इसकी बहन देख लेती है और बोलती है कि रुको, ये वीडियो देखो। इस वीडियो में क्या दिखाया जा रहा है? वीडियो में दिखाया जा रहा था कि कोका कोला में गाजर को 24 घंटे के लिए छोड़ देंगे तो 24 घंटे के बाद गाजर रबड़ का बन जाता है। तभी इस लड़के को इस वीडियो पर थोड़ा भी विश्वास नहीं होता, तो लड़की तुरंत ही पेप्सी को एक पतीले में डाल देती है और फिर लड़का पेप्सी में गाजर को डाल करके सोने के लिए चला जाता है। फिर आगे क्या गाजर रबड़ का बनता है या नहीं हुआ देखने से पहले बेटे, मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। जैसे ही 24 घंटे के बाद आकर के देखता है तो सच में गाजर रबड़ का बन जाता है।